चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं बाइक के रिलेटेड। तो ये है मेरे पास, देखिए यामाहा कंपनी का R15 वर्जन 3 बाइक है। बट इस बाइक में जो एक्चुअल में एक प्रॉब्लम आ गया। प्रॉब्लम क्या आ गया है कि टोटल स्टेप आपको इस वीडियो के अंदर बताएं, तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। ऐसा गलती आप लोग भूल से भी कभी नहीं कीजिएगा, क्योंकि देखिए इस बाइक में ऐसा प्रॉब्लम आ गया कि आप लोगों को बता दीजिए। बाइक यहाँ पे इग्निशन ऑन कर दिए, ऑडियो लिखा है 16,436 किलोमीटर बाइक चला हुआ है। और यहाँ पे देखिए फ्यूल लेवल भी कम है, लेकिन बाइक का क्लाइंट एंड कस्टमर का कहना है कि बाइक इनके दोस्त या कोई बाइक को ले गया था। बाइक ले जाने के बाद इस बाइक में जब से फ्यूल डलवाया है तब से बाइक में एक कटकटाहट कट का साउंड आ रहा है। जैसे बाइक को ड्राइव करते वक्त गियर लगा करके थोड़ा ही थ्रोटल देते हैं तो इंजन से काफ़ी ज़्यादा कट का साउंड आ रहा है। साउंड किस तरह से आ रहा है वो भी आपको बतलाएंगे। इससे पहले अभी तक हमारे इस YouTube चैनल बाइक पॉइंट खजूल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड्स देखिए बाइक का यहाँ पे बात कर देखिए, कूलेंट परफेक्ट है। इस कूलेंट इसमें काम ने हमने कूलेंट चेकअप किया। उसके साथ साथ यहाँ पे रेडी वाटर फैन प्रॉपर वर्क कर रहा है, रेडी वाटर वर्क कर रहा है। उसी के साथ साथ यहाँ पे जो रेडी वाटर पंप लगा है, पंप भी प्रॉपर वर्क कर रहा है। उसके साथ साथ यहाँ पे बाइक का हेड गैस्किट वगैरह कुछ भी नहीं कटा। अगर हेड गैस्किट कटा रहा तो फटाक फटाक का साउंड आता। बाइक को हम अभी स्टार्ट कर रहे हैं, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। देखिए बाइक देखिए यहाँ पे एक सेल्फ में स्टार्ट हो गया। बाइक यहाँ पे एक सेल्फ में ही स्टार्ट हो। देखिए नॉर्मल थ्रोटल देते हैं तो कुछ भी फटफटाहट का साउंड नहीं आ रहा, लेकिन जैसे ही बाइक को गियर लगा करके बाइक को ड्राइव करते फट का एक साउंड सुनाई देता है। वो साउंड किस तरह सुनाई देता है वो भी आपको बतलाएंगे। चलिए हम बाइक को पहले टेस्ट ड्राइव करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए हम बाइक को टेस्ट ड्राइव ले रहे हैं। देखिए कचराहट का साउंड आ रहा है। का साउंड आ रहा है। ऐसा साउंड इसलिए आ रहा है क्योंकि बाइक को जो क्लाइंट से मांग करके कोई ले गया था, मैंने अपने दोस्त फ्रेंड्स लोग को बाइक दिया था। उस टाइम क्या था, उसमें बाइक को पंप नहीं मिलने की वजह से इस बाइक में लोकल पेट्रोल डाल दिया, यानी कि डब्बी वाले पेट्रोल का यूज किया है। और उसी के कुछ देर के बाद ऐसा साउंड आ गया, क्योंकि इस बाइक के अंदर जितना फ्यूल और एयर का जो मिक्सचर होकर के ब्लास्ट होना चाहिए वो परफेक्ट ब्लास्ट होने रहा, यानी कि फ्यूल बाइक के अंदर हेड और ब्लॉक के अंदर बाइक का जो पेट्रोल जलना चाहिए वो प्रॉपर जल नहीं रहा है। इसके वजह से क्या हो रहा है कि काफ़ी ज़्यादा टनटनाहट का साउंड आ रहा है। अगर आप लोग ऐसा गलती कभी नहीं कीजिए, अपने दोस्त के फ्रेंड्स लोग को बाइक देते हैं तो उनको बोलिए कि बाइक में जेन्युइन पेट्रोल डाल, पंप से लेकर पेट्रोल डाल में। दूसरा होगा कि यहाँ बाइक के पेट्रोल पंप के बाइक में फुल टैंक से फुल डलवाते हैं, टैंक में फुल डलवाते हैं, तो उस टाइम आप बाइक में फ्यूल के साथ साथ बहुत ऐसे देखें कि बाइक में फ्यूल के साथ साथ एक इंजन ऑयल डाल देता है। ऐसा कभी नहीं कीजिएगा, क्योंकि पेट्रोल का जो ल्यूब है वो थोड़ा मोटा हो जाएगा, यानी पेट्रोल थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। जब भी आप पेट्रोल में इंजन ऑयल मिक्स करते हैं तो उसके जगह आप तो कार्बन क्लीनर आता है R15 बाइक के लिए, तो कार्बन क्लीनर डालिए, या नहीं तो पेट्रोल एडिशनल डालिए, जो कि पंप पे ही आपको मिल जाएगा। 10 या 8 रुपये का पाउच आता है, वो डालिए। बाइक में आप कभी भी भूल से भी इंजन ऑयल का यूज नहीं कीजिएगा। तो जो कंडीशन में आपके बाइक में, अगर ये दो कंडीशन आप अपने बाइक में यूज कर रहे हैं तो इस तरह का आप लोग साउंड सुनाई देगा, जैसे कि इस वक्त आप लोग साउंड सुन रहे थे। देखिए कैसे साउंड कर रहा है। ये साउंड इसलिए आ रहा है कि जब से बाइक में लोकल पेट्रोल डाला उसी टाइम से, क्योंकि इस बाइक में हो सकता है डीजल मिक्स किया, लोकल पेट्रोल डाल दिया होगा, या पेट्रोल के अंदर कोई चीज़ मिक्स किया होगा वो पेट्रोल डाल देगा। इसलिए आपको बता दें जब भी आप बाइक में पेट्रोल डालवाते लोकल पेट्रोल का बिल्कुल भी यूज नहीं कीजिए। तो फ्रेंड्स आप देख लीजिए कि बाइक में किस तरह से कट का साउंड आ रहा है। बाकी स्टार्ट करने में ना कोई प्रॉब्लम, ना ही बाइक को ड्राइव करने में कोई प्रॉब्लम। जैसे बाइक को गियर लगा के बाइक को ड्राइव कर दिया, थ्रोटल दे बाइक से कट का साउंड आ रहा है। ऐसा साउंड इसीलिए आ रहा है क्योंकि बाइक के अंदर फ्यूल टैंक के अंदर लोकल पेट्रोल का यूज किया गया, मिलावट वाले पेट्रोल का यूज किया गया। ऐसा कभी भी नहीं करना चाहिए। इनके दोस्त या फ्रेंड्स लोग जो भी कोई बाइक ले गया था उनको ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि भाई ये
R15 हैवी सीसी का गाड़ी है, इसमें कभी भी लोकल फ्यूल डालेगा तो आपको ऐसा ही प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। बाइक में फ्यूल टैंक के अंदर पेट्रोल डलवाते हैं तो आप पेट्रोल पंप से ही लेकर बाइक में पेट्रोल डालिए। लोकल इधर उधर वाले मिलावट वाले पेट्रोल का बिल्कुल भी यूज नहीं कीजिए। इसके लिए अब इस बाइक में एक ही सोल्यूशन है, बाइक का फ्यूल टैंक के अंदर जो भी पेट्रोल है उसको बाहर निकाल करके इसमें पंप से लेकर पेट्रोल डाल देगा। प्रॉब्लम कुछ देर में ऑटोमेटिक सोल्व हो जाएगा। पेट्रोल डालने के बाद 2-4-10 किलोमीटर बाइक को ड्राइव कीजिएगा, उसके बाद ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। हो सके तो आप पेट्रोल टैंक के अंदर पेट्रोल एडिशनल डाल दीजिए, या नहीं तो एक कार्बन क्लीनर आता है जो 100 कुछ रुपये का समथिंग प्राइस होगा, वो आप डाल दीजिए, जो कि इस वक्त आप स्क्रीन पे फोटो भी दिख रहे हैं। कार्बन क्लीनर डाल दीजिए, ये प्रॉब्लम आपको सोल्व है, खटखट खटका प्रॉब्लम है सोल्व हो जाएगा। इसी तरह से और भी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। उसके बाद अगर बात करें तो R15 V3 बाइक का मेजर सर्विस किस तरह से किया जाए प्रॉपर मस्त मोला मक्खन बना करके, इस पे हमने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसी तरह से और भी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, वेलकम, जय हिंद।